नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी पर। मौसम बदलते ही खांसी का रोग होना शुरू हो जाता है। कभी कभी तो यह इतना बढ़ जाता है कि पढ़ाई, व्यवसाय आदि में भी बाधा उत्पन्न करने लग जाता है। खांसी के रोग का अधिक दिनों तक बने रहना भी स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। इसलिए आइए आज जानते हैं कि सरल घरेलू उपचारों की सहायता से खांसी से जल्दी छुटकारा कैसे पाया जा सकता है। 500 ml पानी में 2 चम्मच सौंफ और 2 चम्मच अजवाइन मिलाकर अच्छी तरह उबाल लीजिए। इसे छान लीजिए और ठंडा होने दीजिए। फिर इसमें 2 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इस घरेलू कफ सिरप की 3 चम्मच दिन में 4 बार लेने से खांसी बहुत ही तेजी से ठीक हो जाती है। 1 गिलास पानी में 15 पुदीने की पत्तियां, 6 काली मिर्च और स्वाद अनुसार नमक डालकर उबाल लीजिए। जब पानी आधा रह जाए तब इसे छान लीजिए। इसे रोजाना दिन में 3 बार गर्म ही पीना चाहिए। इससे खांसी का रोग शीघ्र ही ठीक हो जाता है। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर लीजिए। इसमें 1/4 चम्मच घी, 1 चुटकी नमक और 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इस मिश्रण को रोजाना सुबह खाली पेट और रात को सोते समय लेने से खांसी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। आप ये सभी घरेलू उपचार हिंदी में हमारी वेबसाइट jaipurthepinkcity.com से प्रिंट भी कर सकते हैं। ऐसे ही सरल घरेलू उपचार जानने के लिए आज ही हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।